Famous Indian singers without auto-tune. Okay, it's और just... इसी वजह से And this was linked many times to me, by the way. So many people linked this to me in Instagram, Facebook, you name it, okay? YouTube comments, obviously. It's finally here, yo. I'm finally ready to react to it. So, hey, let's watch it. Okay, and this is gonna have auto-generated English translation for the commentator. I don't know if it's going to be absolutely correct, but... नमस्कार दोस्तों, मैं हूं फैक्ट भाई. Seems like it makes sense. और मैं ये जानता हूं कि अरिजीत सिंह की आवाज हंसते खेलते इंसान को रुला सकती है, लेकिन उनकी ये आवाज शायद ही ऐसा कुछ करे. नहीं नहीं, ये एडिटेड क्लिप नहीं है, बल्कि उनकी He was going crazy though. You saw how much sweat was on his body, bro. He was performing for hours. He must have been. नहीं नहीं, ये एडिटेड क्लिप नहीं है, बल्कि उनकी ओरिजिनल आवाज है. तो क्या अरिजीत भी ऑटो ट्यून का इस्तेमाल करते हैं? बताऊंगा, लेकिन इसे जाने से पहले बात करते हैं. Why does translation say toe tune? I understand it though, so I'm gonna piece it together the parts that make no sense in the translation and you know. बताऊंगा, लेकिन इसे जाने से पहले बात करते हैं डीजे वाले बाबू बादशाह की, जिन्होंने यूनिवर्सिटी के एक इवेंट में बिना डीजे बजाए ये सुनाया था. पर इसे सुनते ही वहाँ बैठी ऑडियंस का हाल बेहाल हो गया था. और वो मन ही मन बादशाह के चुप होने का वेट करने लगी थी. लेकिन हर सिंगर के सुर ताल में ऑटो ट्यून से कोई खास फर्क नहीं पड़ता है. जैसे कि मेलोडी क्वीन श्रेया घोषाल की आवाज, जो चाहे जैसे भी गाएं, सोते जागते उठते बैठते उनकी आवाज लोगों के कानों में चाशनी घोलती है. सिंगर्स की लिस्ट यहीं खत्म नहीं होती. ऐसे और भी कई सिंगर्स के असली सुर ताल और उनके ऑटो ट्यून के कमाल का पर्दाफाश होगा हमारी आज की वीडियो में, टाइटल सिंगर्स विदाउट ऑटो ट्यून, रियल वॉइस ऑफ सिंगर्स. नंबर वन, बादशाह. चलिए शुरुआत करते हैं हमारे डीजे वाले बाबू से, जिनके एक ही गाने का मैं आपको दो अलग अलग वर्जन सुनाऊंगा. Also, this auto tune. अगर आप म्यूजिक लवर हैं, तो आई एम श्योर आप समझ ही गए होंगे मैं किस चीज की बात करने वाला हूं. पर अगर आप नहीं समझ पाए हैं, तो मैं बता देता हूं, ये दोनों ही आवाज इंडिया के महंगे रैपर्स में से एक आदित्य प्रतीक सिंह सिसोदिया और बादशाह की है. और जिन आवाजों को आपने सुना, वो दोनों ही आवाज इनकी ही थी. बस फर्क इतना था कि पहली आवाज में बादशाह ने गानों को मस्त ताम झाम ऑटो ट्यून फलाना ट्यून सबके साथ गाया था, वहीं दूसरी आवाज ने उनके असली आवाज की पोल खोल दी थी, क्योंकि उसमें कोई भी ऑटो ट्यूनिंग नहीं थी. दरअसल बात कुछ ऐसी है कि नॉर्मली लोगों के लिए संगीत एक भाषा है जो पूरी दुनिया समझती है, लेकिन बादशाह के केस में मामला थोड़ा उल्टा है. क्योंकि पहले तो इनके रैप्स किसी को समझ नहीं आते हैं, और मान लो कोई बेचारा अगर इन्हें समझ भी लेता है तो वो इनकी Yo, I'm not gonna lie, bro. I love that he mentioned that. You know, music is a language which is understood by the whole world. And that's the thing, is like I never mind auto-tune, right? Like I've mentioned this before, like auto-tune is not a problem, okay? But like, if you pretend like you can sing, you know what I mean? It's kind of like me pretending I can rap, but it's been AI this whole time. Like, that's some BS, bro. Like, you know, like, that's actually not a good example, right? A good example would be like, okay, let's say this is my voice right now. Yeah, you know that I kill it, you know that I spit it. And the next thing you know, you find out my voice sounds nothing like this. And I've been fooling you guys, right? But what if I told y'all from the beginning that this isn't my voice? Then it'd be a little more respectful. It's like, okay, that's weird that you're not using your voice, but maybe you're just trying to add to the way it sounds, right? Way more respectful. So I don't know if they being like, yo, this is my real voice, and then it's actually auto-tune, right? It makes a huge difference. It really does. The nuances between, hey, this is my real voice, it's actually auto-tune, versus, hey, this is auto-tune, I'm just trying to make the song nice. All right. And if it sounds nice, it sounds nice. बादशाह के केस में मामला थोड़ा उल्टा है, क्योंकि पहले तो इनके रैप्स किसी को समझ नहीं आते हैं, और मान लो कोई बेचारा अगर इन्हें समझ भी लेता है तो वो इनकी असली आवाज सुनकर अपनी समझ को ही कोसने लगता है. लेकिन जानते हो, बादशाह सिंगर चाहे जैसे भी हो, वो दिल के ईमानदार है. इसलिए तो उन्होंने खुलेआम ये कहा था कि ऑटो ट्यून की वजह से ही उनके जैसे अनट्रेंड सिंगर्स इंडस्ट्री में गुजारा कर पाते हैं.
people like us were not trained. पर आप इन्हें कौन बताए कि आप तो ऑटो ट्यून का इस्तेमाल करके गाने गा लेते हो और वो भी हिट हो जाते हैं, लेकिन आपके ऑटो ट्यूनिंग वाले कल्चर से पहले भी म्यूजिक इंडस्ट्री चलती थी और तब के गानों का रीमेक भी आप ही लोग बार बार बना बना कर चला रहे हैं। नंबर टू, गुरु रंधावा। प्रॉपर पटोला, सूट सूट करता, बन जा तू मेरी रानी जैसे कई हिट गानों के सिंगर गुरुशरणजोत सिंह रंधावा, जिन्हें हम गुरु रंधावा के नाम से भी जानते हैं, वो अपने पार्टी नंबर्स के लिए पूरे इंडिया में काफी पॉपुलर हैं, क्योंकि पंजाबी हिंदी फ्यूजन मिक्स इनके गाने हर पार्टी में आग लगा रहे होते हैं। लेकिन इनकी जिस आवाज की वजह से इनके गाने इंडिया की हर पार्टी की जान होते हैं, क्या वाकई में इनकी आवाज इतनी दमदार है? इससे पहले कि आप लोग ये सोचो कि मैं ऐसा बेतुका सवाल पूछ क्यों रहा हूँ, मुझे ये बताओ, आप लोग जानते हो ना कि आजकल सिंगिंग के लिए ऑटो ट्यूनिंग का इस्तेमाल करना कितना कॉमन हो गया है? आखिरकार इसी तरीके की मदद से तो सभी सिंगर्स अपनी बकवास से बकवास आवाज को भी टेक्निकली सही कर देते हैं, जिसके बाद उनका चाहे गला खराब हो या फिर फटा हो, रिकॉर्डिंग में कोई दिक्कत नहीं आती है। तभी तो आजकल आया हुआ हर सिंगर साक्षात सरस्वती माता का आवाज अपने गले में लेकर उतरता है, जिसके बाद हम उस सिंगर की आवाज की तारीफ ऐसे करते हैं जैसे पता नहीं कौन सी लेडी गागा गा रही हो। यकीन नहीं होता तो खुद ही अपने फेवरेट गुरु रंधावा की आवाज बिना ऑटो ट्यून के सुन लीजिए। जिस हिसाब ना हंस दिया ओ लग दी पंजाब दिया। सुन लिया कैसे शेर की तरह दहाड़ लगाकर गाना गाने वाले गुरु बिना ऑटो ट्यून के दिवाली के फुसकी बॉम्ब की तरह गाते हैं। अब ये सब जानने के बाद मैं ये तो नहीं कहूंगा कि इनकी आवाज कैसी थी, पर ये जरूर कहूंगा कि इनसे ज्यादा दमदार तो ट्रेन में गाना गाने वाले बच्चों की आवाज होती है, जो बिना माइक इंस्ट्रूमेंट या ऑटो ट्यून के भी पूरे डब्बे में सबके कानों तक अपनी असली आवाज पहुँचा देते हैं। नंबर थ्री, धनी भनुसाली। मुझसे दूर कहीं ना जा, बस यही कहीं रह जा। नहीं नहीं डरिए मत, ये इंसान की आवाज है, वो भी उस इंसान की जिसने लेजा लेजा रे का नया वर्जन गाया था। ओफो ओके ओके यो लिसन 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 ऑलराइट यॉल, वी एंट गॉट टू गेट ऑन हिम लाइक दिस ब्रो। लिसन, आई एम हियर फॉर द म्यूजिक, बट आई एम वाचिंग दिस वीडियो बिकॉज़ यू ऑल लिंक्ड इट। ओके, because I know some of y'all gonna be like, don't worry, watching this vid. Y'all linked it to me. Y'all probably wanted me to laugh. It's working, right? But remember, when I watch this, I'm gonna take it at a value of, you know, if their songs are good, their songs are good. It just doesn't really change, right? I mean, it really depends, like, if they did something horrible or, you know what I mean? Like, I ain't gonna get on the whole Drake versus Kendrick thing right now, but y'all know. If y'all know, y'all know. But yeah. I mean, yo, hey, maybe she just woke up. Let me give her the benefit of the doubt, bro. Like, you know what I'm saying? Like, बड़े नादान हैं आप। ये आवाज़ है ध्वनि भानुशाली की। Well done. तालियां होनी चाहिए यार। जिन्होंने गाया है और जो आवाज़ आपने पहले सुनी वो भी उनकी आवाज है, जो बिना किसी ऑटो ट्यून के मैंने आपको सुनाई थी। मुझसे दूर कहीं ना जा, बस यही कहीं रह जा। अच्छा, अब मैं जानता हूँ आप ये सच अपना नहीं पा रहे होंगे, लेकिन सच्चाई तो यही है। Why they gotta do that? No, like, you know what I'm saying? Like, bro, why they gotta make fun of it, bro? This, like, wow, I didn't expect that though. You know what I'm saying? Like, तो यही है कि इंडियन पॉप स्टार ध्वनि भानुशाली की भी आवाज बिना ऑटो ट्यून चाहे कम पानी ज्यादा लगती है। क्योंकि ये आवाज गानों में तो पतली और पेपी होती है, लेकिन बिना म्यूजिक के काफी ज्यादा भारी होती है। फिर भी ये अपनी इसी आवाज के बलबूते पर आज इंडियन पॉप स्टार बन गई हैं, क्योंकि इनका म्यूजिक सिंगल रास्ते रिलीज के बाद 1 मिलियन व्यूज के साथ देखे जाने वाला पहला वीडियो था। पर तब शायद लोग ये जानते नहीं थे कि ये भी इंडस्ट्री की बाकी सिंगर्स की तरह ही ऑटो ट्यूनिंग का ही इस्तेमाल करती हैं, क्योंकि अगर उन्हें पता होता तो शायद वो इनके गानों को सोच समझ कर सुनते। खैर मुझे उससे क्या, मैं तो यहाँ आपको ध्वनि की असली आवाज सुनाने आया हूँ, तो एक बार फिर सुना देता हूँ। पर Yo, bro, I'm trying to be nice, you know what I'm saying? Like, maybe she's gonna improve, kind of like Rebecca Black, if y'all remember her. It's Friday, Friday, and right, and everyone hated that song. I know y'all know that song, right? And it was known as horrible, right? Everybody said, jeez, bro, get off the mic, bro. Get off the stage, right? Everybody was hating. She got way better now. Have y'all even seen her
go ahead and do a quick search. Rebecca Black singing now. Amazing. She sings incredible now. Probably all that hate caused her to actually become even better, or, you know, it motivated her to get way better at singing, and she did. So maybe this making fun of will help her, right? She will probably improve at singing. You know what I'm saying? Because listen, auto-tune is a great thing. He calls it sugar, right? A little sugar on there. At least the song was good, though. You know what I'm saying? Like, imagine you did auto-tune and then the song wasn't good. That kind of sucks, right? Because then you made your voice all good for a song that's not even good. Listen, my point, though. All right, let's go. ये सुनने के बाद मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा, जितना मैं जानता हूँ सिंगर्स तो लोगों को वही याद रहते हैं जिनकी आवाज 100 साल बाद भी वही जादू बिखेरती है जो रिकॉर्डिंग के वक्त 100 साल पहले बिखेरती थी। ऐसे में ऑटो ट्यून की बदौलत ये गाने तो गा देंगे, लेकिन लोग इन्हें कितने दिनों तक याद रखेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। नंबर 4, श्रेया घोषाल। अब अगली सिंगर की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, क्योंकि इन्होंने ऑटो ट्यूनिंग के जमाने में अपनी असली आवाज का जादू और नशा ऐसे बिखेरा है कि इन्हें उसके सम्मान में 4 नेशनल अवार्ड्स और 7 फिल्म फेयर अवार्ड्स मिले हैं। फेवरेट सिंगर श्रेया घोषाल। श्रेया, व्हाट इन द लॉर्ड्स नेम। इनकी इस आवाज को सुनने के बाद मेरे पास बोलने के लिए शब्दों की कमी हो गई है, क्योंकि इस आवाज से मैं मंत्रमुग्ध हो गया हूँ, और इसकी वजह है इनकी आवाज की सच्चाई जिसे ना ऑटो ट्यून की जरूरत है और ना ही किसी इंस्ट्रूमेंट की। फिर भी मैं बता देता हूँ, श्रेया घोषाल इतनी टैलेंटेड है कि इन्होंने अपने करियर का पहला ऑफिशियल गाना देवदास का बैरी पिया 16 साल की कम उम्र में एक ही टेक में रिकॉर्ड कर दिया था, वो भी बिना किसी ऑटो ट्यून के। ऐसे में ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि श्रेया का शायद ही कोई ऐसा गाना होगा जो किसी को पसंद नहीं आया हो, और ये बात खुद श्रेया भी बहुत अच्छे से जानती हैं। इसीलिए तो अपने फैंस को ट्रीट देने के लिए वो सोशल मीडिया पर भी अपनी मेलोडी अपने फैंस को अक्सर सुनाती रहती हैं, जिसको सुनने के बाद ऑटो ट्यून छोड़ो मुझे तो दुनिया के सारे ट्यून्स बेट्यून्स लगने लगते हैं। हालांकि अगर आपको ऐसा लगता है कि श्रेया की आवाज का जादू सिर्फ हिंदी सिनेमा तक ही है, तो जरा अपने कान को खोल कर सुनिए, इनकी आवाज बंगाली सिनेमा में भी लोगों के कानों में ऐसे ही रस घोलती है। और इसी वजह से ये वहाँ भी काफी फेमस है, इसीलिए तो लोग इन्हें प्यार से मेलोडी क्वीन भी कहते हैं। नंबर 5, टोनी कक्कर। अब इन जनाब की तो क्या ही बात करें, इनकी बहनें अपनी आवाज के दम से जगरातों से म्यूजिक शोज की जज बन गई हैं, और ये है कि उनका आंचल थामे ऑडियंस को बस रिपीट पे रिपीट लिरिक्स सुनाए जा रहे हैं। पहचान गए ना ये कौन है, लेकिन मैं कहता हूँ चलो एक बार तो हम टोनी कक्कर वर्ड्स को रिपीट करने की आदत को एक्सेप्ट कर भी लेते हैं। पर उसके बदले में उन्हें अपनी अच्छी आवाज ऑडियंस को सुनानी चाहिए ना, पर नहीं, ना तो इनके लिरिक्स यादगार होते हैं और ना ही इनकी आवाज दमदार है, क्योंकि जब इन्हें स्टेज पर बिना ऑटो ट्यून के परफॉर्म करने का मौका मिला था तब इनकी आवाज महंगी बिल्ली से भी बदतर हो गई थी। वहीं फिल्म्स और एल्बम्स में टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग करते हुए ये ऐसे गाते हैं जैसे मानो इनकी सांस में संगीत की धारा बहती हो। मैं सही कह रहा हूँ दोस्तों, अगर मैंने कोका कोला का ये वर्जन पहले सुना होता ना, तो इस गाने पर थिरकने वाले हर बंदे को फौरन श्राप दे देता, क्योंकि टोनी वैसे तो अपने लिरिक्स को लेकर पहले से ही ट्रोल होते रहे, लेकिन फिर भी मुझे लगता था कि थोड़ा सीखने के बाद शायद ये हमें अच्छे और बिना लिरिक्स को रिपीट किए कोई गाना दे दें। पर अब इनकी असली आवाज सुनने के बाद मुझे और आप सबको इनके प्रकोप से कोई अच्छा और बिना ऑटो ट्यून वाला सिंगर ही बचाए। Well, yeah, that's completely different, but it... Number 6, Arijit Singh. मैं जानता हूँ अरिजीत की ये आवाज आपने इंट्रो में भी सुनी थी, जिसे सुनने के बाद वाकई में आप सब खैरियत पूछो कभी तो कैफियत पूछो गाने को मजबूर हो गए थे। पर क्या इसका मतलब ये है कि सिंगर चाहे कितना भी बड़ा और पॉपुलर क्यों ना हो, वो ऑटो ट्यून का इस्तेमाल जरूर करता है, क्योंकि ऑटो ट्यून के बिना तो उसकी आवाज किसी फटे स्पीकर से कम नहीं लगेगी, और जाहिर है ऐसी आवाज कोई नहीं सुनना चाहेगा।
पर थोड़ा ठहर सुन ले जरा, सुन ले जरा। क्योंकि अगर पहली आवाज अर्जित की थी तो अब ये आवाज किसकी है? तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Oh my gosh। अरे मेरे भाइयों और उनकी बहनों और उनकी भाभियों, सोच में मत पड़ो, ये दोनों आवाज अर्जित की ही है और दोनों में ही ना कोई ऑटो ट्यून था ना ही कोई म्यूजिक। दरअसल हुआ कुछ यूं था कि एक लाइव कॉन्सर्ट के वक्त माइक में टेक्निकल समस्या उत्पन्न हो गई थी, जिसकी वजह से अर्जित के नादान परिंदे नादान कम और कानों को तकलीफ देने वाले परिंदे ज्यादा लग रहे थे। और damn, I never seen Arjit like that, bro. I'm scared. Shit, was that for real? Yo, I actually didn't even expect that. Bro said, fix this mic, bro. Imagine y'all saw me like that. Would y'all even be able to see me like that if like I acted like that? It's like, man, I love y'all, man. Yo, fix this mic, bro. Fix this mic, bro. Damn, bro. What the fuck? Crazy, right? Yo, but listen. RG, I mean, I already instantly thought that something was wrong because, I mean, he looked like he's sweating bullets. So I was assuming maybe one of the things could be that RG was already performing for so long. He's sweating bullets for real. He's exhausted. But it seems there's even more. The mic is broke. Wow. Okay. Hold on, I need to look at that again. तकलीफ देने वाले परिंदे ज़्यादा लग रहे थे। और इसी वजह से परेशान होकर अर्जित ने खुद ही टेक्निकल टीम को माइक ठीक करने को बोला था और उसके बाद कॉन्सर्ट को आगे बढ़ाया था। केवल इतना ही नहीं, अर्जित तो इतने ओरिजिनल सिंगर हैं कि वो अपने गानों में ऑटो ट्यूनिंग के इस्तेमाल के सख्त खिलाफ होते हैं और उन्हें ये बिल्कुल नहीं पसंद है कि कोई भी कंपोजर या म्यूजिक डायरेक्टर उनकी आवाज के साथ छेड़छाड़ करे। इसीलिए तो जब वजह तुम हो मूवी में उनके गाए हुए गाने पल पल दिल के पास में ऑटो ट्यूनिंग का इस्तेमाल किया गया, वो गुस्से से आग बबूला हो गए थे और ट्विटर पर ही उन्होंने म्यूजिक कंपोजर को खरी घोटी सुना दी थी। मतलब बात सिर्फ इतनी है कि हर सिंगर को ऑटो ट्यून की जरूरत नहीं होती, क्योंकि कुछ सिंगर, I'm not gonna lie, that would make me mad too, because here's the thing, right? Like I mentioned before, like there is no problem if you mention that you want auto tune on something, right? Do not deceive people and say that, you know, that was all you 100%. Just say it was auto tune and people will respect you a lot more for that. Be like, "Hey, this is auto tune. I used this for this song to make it sound better or maybe to have this unique like futuristic sound to it, whatever." But the reality is, if you make a song, like for example, I've made songs and I actually never use auto-tune ever in any of my songs. But that's also because, you know, I don't necessarily need it. And a lot of rapping is what's happening in my songs. I don't ever need auto-tune, especially for any of the singers who have come that I've known as friends, like come to sing. I've never added auto-tune to their voice. But that would piss me off if I said, yo, listen, just like, my voice as it is, please, thank you, don't add auto-tune. And then they add auto to my voice and like manipulate my voice somewhere. Like, why are you doing that? Like, that would actually annoy me because, you know, you go into it trying to make a song a certain way and you want to make sure it's as genuine as possible, as raw as possible, and someone starts messing with it, that would piss me off too. So I get exactly why he's mad. Like, imagine that. Like, you can even read it. I do not understand why people act smart for no reason. You do not have to tune my voice to this extent. I am so ashamed of this rendition, and I so love the original. Good luck with your music, bro. But honestly, your sense of tuning and ruining the classic tune is a classic. Well, keep up the good work. You are a talented music producer, but I am so done with you. Damn, I mean, thank you for making me hear the worst song master ever. Thank you for returning my voice so much that I don't even recognize. Thank you really for cheating me. If I knew you would change the mix later, I wouldn't have sung this. Damn, bro. सिर्फ इतनी है कि हर सिंगर को ऑटो ट्यून की जरूरत नहीं होती, क्योंकि कुछ सिंगर्स की आवाज वाकई में बहुत सुरीली है, जिसे जितनी बार सुनो उतना और ज्यादा सुनने का मन करता है। पर ऑटो ट्यून के खिलाफ आवाज उठाने वाले अर्जित अकेले नहीं है। इस लिस्ट में सुखविंदर सिंह का नाम भी है, जिन्होंने पिछले 20 सालों में कुछ गानों को छोड़कर सभी गाने बगैर ऑटो ट्यून के गाए हैं। हालांकि हाल अब ऐसा हो गया कि इंडस्ट्री में आने वाले सभी नए सिंगर्स धड़ल्ले से ऑटो ट्यून का इस्तेमाल करते हैं और कई बार तो पुराने ही गानों का रीमेक बना देते हैं, जिसकी वजह से इंडस्ट्री से ओरिजिनलिटी गायब होती जा रही है। ये बात खुद सुखविंदर सिंह ने एक इंटरव्यू में कही थी। पर क्या आप भी सुखविंदर सिंह की इस बात से सहमत हैं? हमें कमेंट में जरूर बताएं। और अगर इन सिंगर्स की असली आवाज ने Let me actually read that. 47 feels that the technique which is used to fix the patch and vocal is the reason why originality is being lost. It's a very simple thing. When you depend on something which is not your own and you expect it to make things better for you, you cannot be original. Today, 99% of singers who use the auto-tune feature, how do you expect them to sing original songs then? Yes. Oh, okay. So he's basically saying that a lot of them, when they make songs with auto-tune, it
opens up that valley in their brain to kind of just manipulate everything. So why create original songs when I don't even need my original voice? And I guess that is a factor, right? That could be a factor. But, right, some people could be a little different with that, right? Some people could just use auto-tune here and there to add a vibe to a song. Because sometimes a vibe of a song, let's say, here's an example, right? Because I need to give a honest example. And an honest example would be like, if you wanted to create a cyberpunk kind of song, right? And you just sing normally. Let's say Arjit Singh, singing normally. Doesn't fit the vibe. His voice is beautiful. Don't get me wrong. Arjit, please. You don't even have to use auto-tune ever. But if you are trying to be creative with a song and make sure that it sounds like cyberpunk, futuristic style, you're trying to make this vibe, then using auto-tune for that creative style is not a problem. You see what I'm saying? That's the only time I would see it. But as this guy was explaining, like, a lot of them, if they use auto-tune, it opens this gateway and they don't make original songs anymore, right? And like I've mentioned, even in other videos, I've said, like, making remakes is fine, but like, I guess if you only consistently make remakes, I guess that can be a problem, right? I mean, I've noticed it a lot. I don't notice it a lot in rap, for example. Like, it doesn't really happen, but it's definitely something that a lot of y'all have talked to me about. And hey, I mean, let me know what y'all think. I mean, I love the video, man. I thank you guys for linking this. And I want to thank you guys so much for watching. I really do appreciate it. Hey, if you liked it, leave a like. If you loved it, subscribe. If you want more, let me know down in the comments below. And yeah, till next time, guys. Peace.